Aesop was one of the great Greek writers. Ready? Start.
1.5 मिनट शेष। हाँ जी, सुन लेना। 39 की स्पीड, 85 की एक्यूरेसी, 48.5 86.8 की एक्यूरेसी, 42.1 81.7 की एक्यूरेसी, 37.9 85.9 की एक्यूरेसी, 45 की स्पीड, 95.9 की एक्यूरेसी, 48.8 की स्पीड, 95.4 की एक्यूरेसी। क्या हुआ? 29 की 52.9 की स्पीड, 97.3 की एक्यूरेसी, 43.9 98.7, 47.2 93.6, 49.1 93.6, 41.9 93.4। लाइन मिस हो गई क्या? अभी सोन चल रही थी। 50.1 98.8 की एक्यूरेसी, 44.4 87.5 की एक्यूरेसी, 49.3 96.3 की एक्यूरेसी। तीसरे पे आ गया। 38.4 98.8 की एक्यूरेसी, 38 स्पीड, 92.2 की एक्यूरेसी। लाइन मिस होगी लास्ट में। 43.8 93.1, 45.9 92.9। हाँ जी, 24.3। लाइन मिस हो गई स्टार्टिंग के अंदर ही, है ना। हमारी भी हो गई वही 36.6। हमारी कितनी आई थी? निकाला क्यों नहीं? 33.6 94.6 की एक्यूरेसी, 36 स्पीड, 86.4 की एक्यूरेसी, 37.8 86.3 की एक्यूरेसी, 45.8 90.6 की एक्यूरेसी। एक नंबर पे मनीषा 52.9 97.3 की एक्यूरेसी। 2 नंबर पे सानिया 50.1 98.8 की एक्यूरेसी। और 3 नंबर पे जितेंद्र 49.3। आपकी कितनी है? 49.1। 3 नंबर पे जितेंद्र। एक बार मनीषा के लिए और फिर सानिया के लिए भी एक बार जोरदार तालियां बजा रहा हूं।